हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल यमी रेसिपीज़। आज मैं आपको एक रेसिपी नहीं बल्कि एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बताने जा रही हूँ, जो आज के दौर में जैसे इम्यूनिटी मजबूत करेगा, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इम्प्रूव करेगा। ये बच्चों और बुज़ुर्गों के लिए बहुत ही मुफीद ड्रिंक है, बहुत ही आसान है। आप अपने घर के सामान से इसको आसानी से बना सकते हैं। तो इसका सामान देख लें आप। सबसे पहले देखें, ये आप हल्दी, कच्ची हल्दी ली है मैंने। ये ऐसी होती है, देखें, इसकी गांठ हल्दी की ऐसी होती है। ये आप पे ना हो तो आप सादी जो आपके घर में पाउडर हल्दी यूज़ होती है उसकी गांठ ले लें साबुत, या पाउडर ले लें अगर आपके घर का पिसा हुआ हो, एक ही बात है। मेरे पास ये थी तो मैंने इसको लिया है। हल्दी का ये काम होता है कि ये बहुत ही अच्छा नेचुरल एंटीबायोटिक होता है, तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। दूसरी चीज़ ली है मैंने ये दालचीनी। दालचीनी की एक लकड़ी ले लेनी है आपको। बड़ी इलायची है ये, 2 बड़ी इलायची। 7 से 8 आपको ये तुलसी के पत्ते लेने हैं। अगर आपके पास तुलसी के पत्ते ना हो तो आप नीम के पत्ते भी यूज़ कर सकते हैं। और ये नींबू है, इसमें विटामिन सी होता है, जो आजकल डॉक्टर्स वगैरह बहुत बता रहे हैं कि हमको लेना चाहिए, हमको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। और ये है लौंग के 2-3 क्लोव मैंने लिए हैं लौंग के, ये ले लें। ये तो सामान एक तरफ हो गया। ये सब आपको सामान कूट के, मैं तो ये इमामदस्ता लिया है, आप चाहें तो मिक्सी में भी इसे सिर्फ कूटना है, इसको बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है। और इसको छोड़ दें आप, नींबू और तुलसी के पत्तों को छोड़ के बाकी चीज़ों को आप कूट लें। और कूटने के बाद आपको इसको 1 लीटर पानी में सारी चीज़ों को डाल के, और पहले तो तेज़ आंच के ऊपर और उसके बाद धीमी आंच के ऊपर आपको इसे पकाना है। और ये शहद लिया है मैंने, तो शहद हम बाद में मिलाएंगे और नींबू बाद में मिलाएंगे। बाकी चीज़ों को हम पानी के अंदर डालेंगे कूटने के बाद। तो शुरू करते हैं। तो देखिए, ये मैंने कूट लिया है जो सूखा सामान था। अब मैं ये इस पानी में डाल दूंगी, और जो ये मैंने हल्दी ली थी, ये हल्दी डाल दीजिए, और ये तुलसी के पत्ते। बाकी नींबू और शहद हमें रोकना है। अब मैं इसको तेज़ आंच के ऊपर 5 मिनट तक, और उसके बाद मीडियम से लो हीट के ऊपर आधे से पौन घंटा पकाऊंगी, और जब तक इसकी क्वांटिटी आधी नहीं हो जाती। तो चलिए हम गैस जला के इसको शुरू कर देते हैं। अब हम इसमें आधा नींबू डाल दीजिए, 1 चम्मच शहद, और तुलसी के पत्ते। तो ये तैयार है हमारा ड्रिंक, काढ़ा भी जिसे आप कह सकते हैं। ये आप दिन में अगर 2 से 3 दफ़ा पी लेंगे तो आप यकीन मानिए, खुद आपको महसूस होगा कि आप में के अंदर कितनी एनर्जी भी है और कितना आपका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत हुआ है। तो चलिए इसको शेयर करते हैं। अगर आपको पसंद आती है प्लीज़ ट्राई ज़रूर करें, क्योंकि कोई ना कोई बीमारी इंसान को लगी रहती है, तो आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को आपको वैसे भी मजबूत रखना चाहिए। तो यकीन मानिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है, बहुत ही आसान है। जितनी चीज़ें आपके घर में आप उससे आसानी से इसको बना सकते हैं। तो चलिए इसे शेयर करते हैं और इसको पीते हैं, अपनी सेहत का ध्यान रखते हैं। स्टे होम, स्टे सेफ। बाय फ्रेंड्स।